हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आइए जानते हैं कि खांसी आने पर हमें क्या घरेलू उपचार करने चाहिए। नंबर 1, घी और काली मिर्च को हल्की आंच में गर्म करके इसमें पिसी हुई मिश्री मिला दें और काली मिर्च निकाल कर खा लें। इससे खांसी बंद हो जाती है। नंबर 2, खांसी आने पर सोंठ को दूध में डालकर पीने से कुछ दिनों में खांसी ठीक भी हो जाती है। नंबर 3, 1 गिलास गुनगुने पानी में चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर तथा आधा नींबू निचोड़कर नियमित रूप से सुबह पीने से पेट साफ रहता है और एसिडिटी में भी बहुत फ़ायदा पहुंचता है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।